उम्मत माफ करे तो मौला माफ करे। इतनी स्पीड से गाड़ी चलाते हैं, ओवर स्पीड हो जाते हैं, उसके बाद फिर मसले क्रिएट हो जाते हैं। अब मुझे लगता है कि कोई अभी एक्सीडेंट हुआ है, अभी मैं शेयर करता रहा हूँ और बताता रहा हूँ कि भाई यहाँ पर एक्सीडेंट के मामला बहुत ज्यादा हो गए हैं। अली कैसे मिजाज से ठीक है। अच्छा, मैं अभी रिंग रोड पर हूँ, यहाँ पे ट्रैफिक ब्लॉक हुई है, काफी गाड़ियां खड़ी हैं। यहाँ पे मुझे जो लग रहा है आगे कोई हैवी एक्सीडेंट हुआ है। मैं आपसे पहले भी आपके साथ अपनी वीडियो में शेयर करता रहा हूँ और बताता रहा हूँ कि भाई यहाँ पर एक्सीडेंट के मामला बहुत ज्यादा हो गए हैं। लोग एहतियात से गाड़ी नहीं चलाते। भाई सोच समझ कर गाड़ी चलानी चाहिए। रिंग रोड पे तो लोग इतनी स्पीड से गाड़ी चलाते हैं, ओवर स्पीड हो जाते हैं, उसके बाद फिर मसले क्रिएट हो जाते हैं। अब मुझे लगता है आगे कोई हैवी एक्सीडेंट हुआ है, अभी ट्रैफिक ब्लॉक हुई है। मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पर क्या सिचुएशन क्रिएट। ये है रिंग रोड और ट्रैफिक अच्छी खासी ब्लॉक हुई है। सामने एक्सीडेंट हुआ है, मेरा ख्याल है कि एक ट्रक जो है ना उलट गया है। अब क्रेन उसको जो है ना सीधा कर रही है। अब ये ट्रक कौन सा है, काफी हैवी ट्रक है। आपको पता है जब ट्रक उलटते हैं तो इनकी वजह से जो है ना आसपास की गाड़ियां जो बेचारे लोग गुजर रहे होते हैं उनको भी काफी नुकसान होता है। बस ये ओवर स्पीड हो जाते हैं, ओवरलोड कर लेते हैं अपने ट्रकों को, तो इस तरह के मसले फिर क्रिएट हो जाते हैं। ये मेरा ख्याल है इस महीने में कोई 5वां 6ठा एक्सीडेंट मैं देख चुका हूँ। पहले भी मैंने वीडियो आपके साथ शेयर की है। अल्लाह खैर करे, अल्लाह ताला जिसका ये ट्रक उल्टा है वो उसमें जो ड्राइवर था, जो भी लोग थे, वो उनकी जिंदगी बस बच गई हो। बाकी अल्लाह सामने देख लें आप, अच्छी खासी ट्रैफिक ब्लॉक है। मैंने पहले ये समझा कि कोई प्रोटोकॉल है जिसकी वजह से ट्रैफिक ब्लॉक हुई, आगे क्रेन लगी हुई है, आगे कोई मेरा ख्याल मसला चल रहा है, कोई हैवी एक्सीडेंट है। मैं अभी आपको लाइव दिखाता हूँ ताकि आप भी देख लें। और ये रिंग रोड है, ये मेरा ख्याल है कि गज्जू मत्ते वाला जो टूल प्लाजा उससे कोई उसका 2-3 किलोमीटर पहले ये वाला सीन क्रिएट हुआ है। तो अब देखते हैं क्या आगे हुआ है, अब यहाँ पर क्या सिचुएशन है जिसकी वजह से ट्रैफिक ब्लॉक हो गई है। प्रोटोकॉल तो नहीं, आगे जो क्रेन से ही समझ आ रही है कि कोई ना कोई गेम पड़ी है, कोई चीज उल्टी है। तो अब देखते हैं, अल्लाह खैर करे, अल्लाह ताला हिफ्ज़ मान में रखे। अगर कोई एक्सीडेंट भी खुदा न खास्ता हुआ है तो जो लोग हैं वो अल्लाह ताला उनको जिंदगी दे, उनको कोई जानी नुकसान ना हो, माली नुकसान हो जाए, कोई इशू नहीं है। रोड पर आपको मैं पहले भी बताता रहा हूँ कि अपनी गाड़ी आपने ड्राइव जो है ना बड़ी केयर से करनी है, एहतियात से करनी है, बस सोच समझ कर करनी है। अल्लाह ताला हमें भी अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे और हर बंदे को अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। जो मता से 2 किलोमीटर पहले एक एक्सीडेंट हुआ है। अब यहाँ पर आई थिंक सो यहाँ पर ट्रक जो है ना वो गिरा है, उल्टा है। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ लाइव, आप देख लें। ट्रक लगता है ओवरलोडेड था जिसकी वजह से जो है ना ये उलट गया, ओवर स्पीड होगा। अक्सर यहाँ पर जो है ना ये इस तरह के हादसा होते रहते हैं। बाकी ये अल्लाह ताला जो इस में लोग थे वो बच गए हों या कोई इसकी वजह से कोई और नुकसान ना हुआ हो। अब ये देखें, ये सामने जनाब ये हैवी ट्रक जो बड़ा कंटेनर टाइप का जो ट्रक है वो गिरा हुआ है। कोई ना कोई तो मसला हुआ होगा। ये जब ये ओवरलोड अपने आप को कर लेते हैं तो फिर इस तरह के हादसा होते हैं। आज से कुछ 1-1.5 महीना पहले भी इसी तरह का हादसा यहाँ पर हुआ था, ट्रक उलट गया था। तो अब यहाँ पर अच्छी खासी ट्रैफिक ब्लॉक हुई है। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ ये करीब से, ये जनाब अली देख लें कि ये सामने ट्रक जो है ना उल्टा हुआ है। अल्लाह ताला खैर करे। और बहुत बुरे तरीके से जो है ना ये उल्टा, इसका नीचे लगता है एक्सल टूट गया था जिसकी वजह से जो है ना ये उलट गया है। अब होता यही है कि कोई या तो इसने अपनी वो कोई इसको चीज़ों को मेंटेन नहीं किया होगा या हैवी लोड इसके ऊपर जो है ना इसने रखा होगा, हैवी लोडेड होगा जिसकी वजह से ये उलट गया होगा। अब ये जो रिंग रोड वाली जो पुलिस है ये गुजार रही है, हाँ यही है, देखें ये क्या गिरा हुआ है, आटे वाला है कि ये क्या चीज़ है यार, ये कोई केमिकल है, ये आटा है, आटा नहीं लग रहा, कुछ वाइट सीमेंट है, ये बस ओवरलोडेड हुआ होगा। बस आप जब ये अपनी मेंटेनेंस नहीं करवाते प्रॉपर तो उसके बाद फिर इस तरह के हालात होते हैं। इनसे भाई बच के मैं मुझे गुजरना होता है। बहुत हैवी एक्सीडेंट हुआ है जनाब अली रिंग रोड के ऊपर।